सो गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम अपना न्यू चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं ऑफ क्लास 12, दैट इज़ वेव ऑप्टिक्स. अर्लियर वी हैव स्टडीड रे ऑप्टिक्स. सो रे ऑप्टिक्स डील्स विद द फेनोमेनन्स रिलेटेड टू द लाइट. सो व्हाट इज़ द नीड ऑफ स्टडीइंग वेव ऑप्टिक्स एट दिस लेवल. वी नो दैट लाइट एंड एवरी पार्टिकल हैज़ टू नेचर्स, पार्टिकल नेचर एंड वेव नेचर. Ray optics deals with the study of particle nature of light and wave optics deals with the study of wave nature of light. That's why we are going to study the wave nature of particle in this chapter, that is wave optics. We already know that light follows and shows four phenomena. The first one is reflection, second is refraction, third is interference and fourth is diffraction. We have already studied reflection and refraction in ray optics. Now the third and fourth phenomenon that are shown by light are interference and diffraction. So interference and diffraction are not shown by ray optics. So all the four phenomena are shown by the wave optics and only two phenomena are shown by the ray optics. So first of all, before starting the wave optics, let's see what is a wave. Now in our earlier classes we have already studied the wave, so let's just recapitulate that. Here we see a ray starts from here and this is the upper portion of wave, which is known as crest, and this is the amplitude of our crest. Now when the ray goes down the axis, this is the trough downward portion, and the amplitude of this trough is given by this line. So now from the starting point to the ending point of a wave, that is known as the wavelength of the wave. Wavelength is denoted by the letter lambda and it is expressed as in meters, as same as the unit of length. Now this thing we have already studied in our earlier classes. So now in wave optics we are not going to study the basic thing of wave. We are taking into account another new term that is known as wavefront. So let's see what is wavefront. Wavefront, as the name suggests, is the front portion of a wave. The front part of a wave is known as a wavefront, and we know that the wave is a disturbance in a medium. Okay, now let's consider a point source of light. See, hum yahan par isko dekh lete hain. This is a point source of light. इस पॉइंट सोर्स से नंबर ऑफ लाइट रेज आउटवर्ड इमर्ज हो रही हैं या नंबर ऑफ लाइट रेज बाहर की तरफ निकल रही हैं. दिस इज़ द आउटवर्ड डायरेक्शन. एक सोर्स है, हम एक सोर्स, इस सोर्स को हम बल्ब भी कंसिडर करते हैं. बल्ब को जब हमने स्विच ऑन किया तो लाइट बाहर की तरफ निकल रही हैं. तो ये तो हो गई वेव्स, डिफरेंट काइंड्स ऑफ वेव्स. वेवफ्रंट कॉन्सेप्ट ये है कि इन वेव्स पर अगर हम एक पॉइंट कंसिडर कर लें, ईच वेव पर उन पॉइंट्स को जब हम ज्वाइन करते हैं, तो ये जो हमें शेप मिली दैट इज़ अ डिस्क शेप, सर्कुलर शेप. लेकिन जब हम थ्री डायमेंशंस में बात करें, अपने नेचर में जब हम बात करते हैं, तो एक पॉइंट सोर्स को हम कंसिडर करते हैं, ये एक स्फीयर है और उस स्फीयर में से या बल्ब में से लाइट बाहर की तरफ आउटवर्ड इमर्ज आउट हो रही है. तो जब लाइट बाहर की तरफ इमर्ज आउट हो रही है और हमने एज ऑलरेडी अर्लियर सेड कि उन लाइट रेज के पॉइंट्स को जब ज्वाइन किया तो हमें एक शेप मिलेगी. ऑन दिस प्लेन इट इज shown by a circle, and जब हम थ्री dimensions और नेचर में अपने जब देखेंगे तो that will be considered as spherical wavefront. So हमें यहाँ पर ये clear होता है कि एक point source जब light emit कर रहा है तो उस point source के वजह से जो wavefronts आ रही हैं वो wavefronts spherical wavefronts होंगी. Fine. Now हम और shapes देख लेते हैं कि different shapes के जब sources हमारे पास available होंगे तो किस तरह की wavefronts हमें show करेंगे. तो हम एक और shape देख लेते हैं, एक cylindrical shape देखते हैं. उसके लिए हम सिलेंडर ड्रॉ कर लेते हैं. दिस इज़ अ सिलेंडर. ये एक सिलेंड्रिकल बल्ब कंसिडर कर लो. इस बल्ब में से डिफरेंट डायरेक्शंस में लाइट निकलेगी. ठीक है, अपर डायरेक्शन में यहाँ लाइट रेज निकल रही हैं, डाउनवर्ड डायरेक्शन में लाइट रेज निकल रही हैं, इधर लाइट रेज निकल रही हैं. जब इन लाइट रेज के ऊपर हम डिफरेंट पॉइंट्स प्लॉट करते हैं तो ये कुछ इस तरह की बनाएगा वेव फ्रंट. नीचे वाला पोर्शन कुछ इस तरह की लाइट बनाएगा वेव फ्रंट, और ये जो पॉइंट्स हैं, ठीक है, हमें यहाँ पर सिर्फ टू डायमेंशन में शो हो रहा है, लेकिन कंडीशन ये है कि
ये जो हमारी जो सरफेस है यहाँ से बाहर की तरफ भी लाइट रेज निकलेंगी, पीछे वाली बैकवर्ड सरफेस है वहाँ से पीछे की तरफ बाहर भी लाइट रेज निकलेंगी, और फिर हम जब हम पॉइंट्स को ज्वाइन करेंगे तो ये सारे पॉइंट्स जब ज्वाइन होंगे तो हमें एक स्फेरिकल शेप की सिलेंड्रिकल शेप की वेव फ्रंट मिलेगी। तो सिलेंड्रिकल सोर्स जब हमारे पास अवेलेबल है तो सिलेंड्रिकल सोर्स से सिलेंड्रिकल वेव फ्रंट ही निकलती है। नाउ एक शेप और कंसिडर करते हैं जो हमें यूज़फुल होगा इस चैप्टर को स्टडी करने के लिए, दैट इज़ प्लेन वेव, प्लेन सोर्स। तो प्लेन सोर्स हम देख लेते हैं, ये हमारा एक प्लेन सोर्स है। अब इस सोर्स से या इसको एक शीट ले लेते हैं जो लाइट उसके थ्रू पास हो रही है। तो इस शीट से जब लाइट पास हो रही है तो लाइट ऐसे ऐसे पास हो रही है स्ट्रेट लाइंस में। जब इन लाइंस में हम पॉइंट्स ले लेते हैं और उन पॉइंट्स को जब हम ज्वाइन करेंगे तो हमारे पास जो वेव बनेगी, जो वेव फ्रंट बनेगी, वो भी प्लेन वेव फ्रंट बनेगी। मींस एक प्लेन सोर्स जब लाइट एमिट करेगा तो उसके थ्रू जो वेव फ्रंट बनेगी दैट विल बी अ प्लेन वेव फ्रंट।